जनवरी में अगर आपने कश्मीर नहीं देखा तो समझ लो आपने विंटर ट्रैवल मिस कर दिया। और ये 7 जगह सबसे पहले जाना। नंबर 1 गुलमर्ग, यहाँ जनवरी में जबरदस्त स्नोफॉल होती है। नंबर 2 पहलगाम, फ्रोजन रिवर, शांत माहौल और विंटर वाइब्स यहाँ सबसे अलग फील होती हैं। नंबर 3 सोनमर्ग, जनवरी में पूरा सोनमर्ग स्नो की मोटी चादर से ढक जाता है। नंबर 4 डल लेक, शिकारा राइड के साथ फ्रोजन लेक का व्यू देखने को मिलता है। नंबर 5 बेताब वैली। नंबर 6 अरु वैली, कम भीड़, चारों तरफ बर्फ और प्योर साइलेंस का एक्सपीरियंस। नंबर 7 यूसमार्ग, एक हिडन जेम जहां आज भी स्नोफॉल अनटच्ड लगती है। अब बताओ इनमें से सबसे पहले आप कौन सी जगह जाना चाहोगे? कमेंट में जरूर बताना।